हे गाइस अगेन वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। और भाई बारिश की वजह से यार बाइक की कंडीशन बहुत ज़्यादा ही गंदी हो रही है। मैंने अभी दो दिन पहले ही धोई थी और आप देख सकते हो कि कैसी कंडीशन हो रखी है। पूरी आगे से भी गंदी, पीछे से भी गंदी रहा पूरी। और भाई अभी पार्ट वगैरह ऑर्डर नहीं करवाए हैं, सो थोड़े टाइम बाद करवाते हैं। भाई पैसे का थोड़ा सा इधर उधर जुगाड़ चल रहा है, बस वो हो जाता है। सो देन ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये दोनों साइड के दोनों पार्ट और एक ये वाला साइड वाला पार्ट, ये तीनों पार्ट मेरे को चेंज करवाने, जिससे कि टोटली बाइक रिटर्न से अपनी रीस्टॉक हो जाएगी या फिर नई जो जैसी स्टॉक आती है वैसी हो जाएगी। और सर्विस वगैरह भी जो है आ रखी है, सो सर्विस भी करवानी है मेरे को। तो सर्विस वगैरह करवा के और फिर भाई फुल एकदम मस्त हो जाएगी। मेरे पास टायर है तो थोड़े टाइम बाद चेंज करवाएंगे, अभी तो नहीं। तो अभी जो है मैं निकला था घर से, तो मैं सोच रहा था यार कि यार लाइक इसमें ना मतलब इसमें वॉइस वगैरह नहीं आ रही है प्रॉपर, तो इसका वो लेना पड़ेगा अडाप्टर वगैरह, तो जो कि 5000 के समथिंग का। इतने में तो मेरे बाइक के 2 पार्ट आ जाएंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि पहले ये करवा लूँ। हालांकि मेरा तो इसको ना चेंज करवाने का ही चल रहा है, जैसा भी होता है। बाकी अभी तो जो है जैसी भी आवाज़ आ रही होगी, लास्ट वाले वीडियो में आपने देख ही लिया होगा कैसी क्या आवाज़ आती है। सो लास्ट वाले वीडियो में मैंने ब्लॉग में मैंने वो करा था, वॉइस मतलब इससे रिकॉर्ड करी थी डायरेक्ट। सो अभी जो है निकलते भाई और थोड़ी बहुत गेड़ियाँ मारेंगे। वीडियो पूरा देखना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और अभी पेट्रोल भी रिफ़िल वगैरह करवाना है, वो करवा कर और फिर निकलते भाई। थोड़ा सा ये इधर का ना पार्ट डैमेज हो रखा है, तो मज़े नहीं आते यार बाइक गाड़ी चलाने में। जब ऐसे थोड़ी बहुत भी अगर इधर उधर प्रॉब्लम हो जाए ना बाइक में, तो अच्छा नहीं लगता। तो अभी तो जो है क्या करें भाई, करना पड़ेगा। अभी ऑर्डर करेंगे, 15-20 दिन लगेंगे। जब तक मैं सोच रहा हूँ कि अभी तो इसको चलाऊँ। तो चलो यार फटाफट से निकलते हैं, पेट्रोल डलवाते हैं और मारते हैं मस्त मस्त गेड़ियाँ। आप लोग मस्त एंजॉय करो, और कुछ और होता है तो वो भी दिखाऊंगा अच्छा सा। तो गाइस मैंने कल ही चेक करवा ली थी, तो हवा की ज़रूरत नहीं है अभी, क्योंकि 2 दिन चल जाती है हवा। तो बार बार डलवाने से मतलब नहीं। अब निकलते भाई। होप यार और व्यू अच्छा आ रहा होगा, क्योंकि यार देखो गोप्रो में यही रहता है कि फिक्स एक व्यू रहता है, एक एंगल। कि सुपर व्यू में इतना ही दिखेगा, तो इतना ही दिखेगा। तो अभी चलते हैं भाई।